तो राम राम सभी भाइयों को। आज हमारे 285 दिन कंप्लीट हो गए हैं ट्री प्लांटेशन 365 डे चैलेंज के। तो दोस्तों आज हम आए हुए हैं पीतमपुरा के ही एक पार्क में। आज हम यहीं पर पेड़ लगाएंगे और आप देख रहे हैं हमारे आसपास काफ़ी डेवलपमेंट हो रही है। बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बन रही हैं, बड़े बड़े मॉल्स बन रहे हैं, एक्सप्रेसवेज बन रहे हैं, नए नए रोड बन रहे हैं, ताकि ये सब हमारी सहूलियत के लिए बन रहे हैं, ताकि हम कहीं जल्दी पहुंच सके और हमारे आसपास सुंदरता बिल्डिंगों से बन सके। बट देखिए, मैं ये मानता हूँ अगर प्रकृति को नष्ट कर कर कोई भी डेवलपमेंट हो रही है तो वो हमारे लिए सही नहीं है। आप खेतों को, आप पेड़ पौधों को, आप जंगल को आप नष्ट कर कर वहाँ पर मकान बना रहे हैं तो उस मकान का कोई फ़ायदा नहीं है। तो प्लीज़ दोस्तों, आप इस चीज़ के बारे में जागरूक हों, क्योंकि आजकल क्या हो रहा है कि सारे खेत हटाकर वहाँ पर बड़ी बड़ी सोसाइटीज़, वहाँ पर बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बना दी जाती हैं। देखिए, वो मकान किसी काम नहीं आएंगे अगर वहाँ पर पेड़ पौधे नहीं रहेंगे। तो आप अपनी सांसों को नष्ट कर रहे हैं सिर्फ ये बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाने के लिए। तो प्लीज़ दोस्तों, आप इस चीज़ के लिए जागरूक हों, इस चीज़ के बारे में आवाज़ उठाएं। अगर जहाँ पर खेत हैं, जहाँ पर जंगल हैं, जहाँ पर पेड़ पौधे हैं, उन्हें नष्ट ना होने दें, क्योंकि वही हमारी सांसें हैं। और जब हमारी सांसें ही नहीं होंगी तो आप इन बड़ी बड़ी बिल्डिंगों का करोगे क्या। तो धन्यवाद दोस्तों। अभी आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ। देखिए, मुझे कैसे पार्क्स पसंद हैं, मुझे कैसे एरिया पसंद हैं। आपको शायद यहाँ पर बर्ड्स की आवाज़ आ रही होगी, तो आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये देखिए। तो मेरे को ऐसे पेड़, ऐसे रास्ते बहुत पसंद हैं जो बिल्कुल पेड़ों से ढके हों, क्योंकि इसी को मैं कहता हूँ कि अगर हमारे सर पर हरी छतरी होगी तभी हम गर्मी से बच सकते हैं। तो इसीलिए मुझे ये पार्क्स बहुत पसंद है जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाए गए हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, आप हमें ऐसी सपोर्ट करते रहें, हम ऐसे पेड़ लगाते रहेंगे। थैंक यू।